हमें जब हेयर स्टाइल बनाना होता है तो बाउंस चाहिए, ठीक है। पीछे ज़रूरी नहीं होती पर समटाइम नीड पड़ जाती है, किसी के बहुत ही ज़्यादा थिन हेयर होते हैं तो बैक साइड आप कर सकते हो। बाकी जो आगे रेडियल सेक्शन निकाल के जो आगे वाली जो 2 पार्टीशन है ना, सिर्फ इसी में ही की जाती है, और जो पफ वाला एरिया होता है उसमें क्रिम की जाती है। तो क्रिम की आपको मैं टेक्निक बता रही हूँ। सबसे पहले तो क्रिम किस लिए होता है, बाउंस देने के लिए होता है, ठीक है। जैसे अभी हमने ब्लो ड्राई किया तो हॉरिजॉन्टल सेक्शन निकाला था, तो उसका जो सेक्शन था ब्रॉड था ना, हाफ हेयर मैंने ले लिए थे। क्रिम करने के लिए क्या चाहिए आपको, ये जो सेक्शन है ना वो ब्रॉड नहीं होना चाहिए, ठीक है, और बहुत ज़्यादा थिन भी नहीं होना चाहिए, मीडियम रखना है। ठीक है, वेगा की क्रीम पे अच्छा कैसे पता लगता है कि ये हीट हो गई है? ऐसे इसको ऐसे करके थोड़ा सा देखो तो भाप आती है गरम गरम। नहीं, जब हम कपड़ों को आयनिंग करते हैं ना तो थोड़े स्मेल सी आती है ना उस टाइम पे, तो आप अगर थोड़ा सा नोज के पास लेके आओगे तो वैसी वाली स्मेल सी आती है। अब इसे हमें पैडल ब्रश से नहीं करना है, टेल कॉम से ही करना है। पहले सेक्शन लिया, रूट से ½ इंच दूर रखना है, प्रेस, ठीक है। डैप टैप करके आपको ये करनी है। एंटर, ठीक है, ये लुक रहता है इसका, और बाउंस भी देता है। अगेन हॉरिजॉन्टल सेक्शन, जैसे हम स्ट्रेट करते हैं हेयर को तो मशीन जो होती है वो हमें उठानी नहीं होती ना, एक बार लगा दे तो लेके जानी होती है, इसे डैप डैप करके चलाना होता है बस। सेक्शन लिया, एंगल्स निकाले, प्रोसेस सेम रहता है, चाहे किसी भी एरिया का कर लो। हॉरिजॉन्टल सेक्शन निकालो, नीटली निकालो और टैप टैप, बस कुछ नहीं। कौन सी टेल ब्रॉड सेक्शन है, मशीन में नहीं आ रहा है तो हाफ ऑफ करके कर लो। पहले प्रेसिंग देना जरूरी होगा ना? नहीं, ऐसा कुछ नहीं, जैसे अब कर्ल बहुत ज़्यादा कर्ली है तो उसके लिए आपको आपका जो लुक है हेयर स्टाइल का थोड़ा स्मूथली रखना है, ट्विस्ट वगैरह नहीं करना है, स्ट्रेट ही रखना है, स्लिम लुक देना है, तो उसमें आप आइनिंग करोगे कर्ल को तो। और वैसे अगर कर्ली हेयर है आप डायरेक्टली ये भी कर सकते हो, कोई इशू नहीं है इसमें। ड्रायर और क्रीम करने में हमें ज़्यादा टाइम नहीं लेना होता।
जैसे हमें कोई बन बनाना है, हेयर स्टाइल करना है, तो क्रीम हम सिर्फ फ्रंट के एरिया में दे के पीछे से हम उसको हेयर स्टाइल दे लें। हाँ जी। सबको देखना है। अच्छा, सभी पेंटर बन बनाओगे तो आगे, देखना। बन बनाओगे तो आगे पीछे का तो वेस्ट है ना। सारे बाल जब बन में ही डालने हैं आपको, डोनट में लगाने हैं, तो ट्रिम करनी ही क्यों है। स्कैल्प से बस थोड़ा सा बचा लेना, बाकी इजी चीज है ये, कुछ है इसमें मुश्किल का। जैसे हमें क्रिम्पिंग के बाद इसको होल्ड करने के लिए स्प्रे वगैरह तो यूज़ नहीं करना है। नहीं, ठीक है। सेम पीछे आगे का भी यही रहता है, हॉरिजॉन्टल सेक्शन निकाल के। तो इसमें कोई डाउट है इन दोनों में आपको? नहीं है कोई डाउट? बस अभी पकड़ने का ये कि हमें टेक्निक आपको प्रैक्टिस करोगे तो आ जाएगी, ठीक है।